हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि ओप्पो F25 प्रो फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक ओप्पो F25 प्रो फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, अगर आपके फ़ोन में जो है साउंड नहीं आ रहा है, कॉल आ रहा है, कॉल का जो रिंगटोन है गाइस वो यहाँ पर रिंगटोन का कोई भी साउंड आपको सुनने को नहीं मिल रहा है, या अगर आप लोग वीडियोस वगैरह प्ले कर रहे हो उसमें भी कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, मैसेज आ रहा है तब भी साउंड नहीं आ रहा है, गेम्स वगैरह खेल रहे हो वहाँ पर भी साउंड नहीं आ रहे, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा गाइस साइलेंट मोड का। तो अगर आपके फ़ोन में ये ऑन रहेगा तो आपके फ़ोन में साउंड नहीं आएगा। जो कॉल का साउंड होता है या नोटिफिकेशन मैसेज वगैरह का साउंड आता है वो आपके फ़ोन में नहीं आएगा। तो आपको इस साइलेंट मोड के ऑप्शन को यहाँ पर से ऑफ़ कर देना। ऑफ़ करते ही आपका रिंगटोन का साउंड वगैरह आने लगेगा। उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम का जो ये एडजस्टमेंट होता है इन सबको आपको फुल करके रखना है, क्योंकि अगर पूरा कम किया होगा तब भी साउंड नहीं आएगा। आपको पूरा फुल करके रखना है, साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये ऑन है तब भी साउंड नहीं आएगा आपके फ़ोन में, तो आपको जो है इस डू नॉट डिस्टर्ब मोड को ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करते ही साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने ओप्पो F25 प्रो फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।